तो आइए दोस्तों, चुनावी माहौल और नेताजी को पकड़े हैं लोग, वोट खाली मांगता है, कुछ काम नहीं करता है। देखिए अपने मम्मी पापा को बोलो हमको वोट देना है, एजुकेशन फ्री कर देंगे। नेताजी क्या भाषण दे रहे हैं आप लोग, कुछ काम करते हैं जी, खाली वोट मांगते हैं। ना 2 करोड़ नौकरी दिए, ना 15 लाख रुपया दिए, ना आयुष्मान कार्ड बना, ना स्मार्ट सिटी बना, क्या चीज पे आप लोग वोट मांगते हैं जी? कुछ नहीं बना। हाँ नहीं बना, इस बार नहीं मिलेगा, कुछ नहीं बना। हाँ कुछ नहीं बना एकदम, कुछ नहीं बना। हाँ हाँ तुम बोलो तो क्या तुम्हारे अकाउंट में 15 लाख रुपया नहीं गया? हाँ हाँ आया है, नौकरी नहीं मिला है, जी, जी, जी। आयुष्मान कार्ड नहीं बना है, जी, बना। स्मार्ट सिटी नहीं बना है, बना है, बना है। तो कैसे बोल रहे हो कि कुछ नहीं हुआ? ये सब अफवाह है, लोग खाली बोल रहे हैं नेताजी सब काम हुआ, ऐसा नहीं 15 लाख अकाउंट में आया, कौन बोलता नहीं आया है, सब आया हुआ जी। फोन पे नंबर देना, हम काम कर देंगे। जाओ जाओ निकलो निकलो। रात तक भेज दीजिएगा। हाँ ठीक है निकलो। तो मैं वो गोदी मीडिया बहुत बहुत